ਹੈਲੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਵੈਲਕਮ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਦਾ ਟ੍ਰਿਪ 'ਚ ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਮਿਲਟਨ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਓਸ਼ਵਾ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਪਰ ਓਸ਼ਵਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਪਲੈਨ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾਡਾ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦੇ ਹਾਰਟ ਦੀਆਂ ਅਸਾਈਨਮੈਂਟਾਂ ਬਹੁਤ ਸੀ ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਕੈਂਸਲ ਕਰਤਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਮਿਲਟਨ ਚੱਲੇ ਹਾਂ, ਮਿਲਟਨ ਦਾ ਲਾਵਾਂਗੇ ਅੱਜ ਟੂਰ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਹਿਲਟਨ ਫੋਲਸ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ ਗੱਡੀ ਧੋਤੇ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਗੱਡੀ ਧੋਤੇ ਨੂੰ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ, ਉਹ ਗੱਡੀ ਧੋਤੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਖੁਦ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਗੱਡੀ ਤਾਂ ਧਵਾ ਦਈਏ ਆਪਣਾ, ਤਾਂ ਚਲੋ ਆਪਣੀ ਤਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਆ, ਪਰ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਗੱਡੀ ਸਾਫ਼ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਧਵਾਈਏ ਗੱਡੀ ਅੱਗੇ ਦਿਖਾ। ਖੁਦ ਕਦੋਂ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਹਾਂ ਚੱਲ ਪਈ। ਦੇਖੋ ਗੱਡੀ ਧੋਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਹੁਣ, ਅਤੇ ਮਜ਼ਾ ਆਉਣਾ। ਮੈਨੂੰ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਹੱਥੇ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਟੈਂਟ ਬਣਾਇਆ, ਪਰ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗੱਡੀ ਗੰਦੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਆਪਾਂ ਉਦੋਂ ਧਵਾ ਦੇ ਦੀ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਫ਼ ਰੱਖੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸਾਫ਼। ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੰਮ 'ਤੇ 20 ਗੱਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਪੂਰੀ ਲਿਸ਼ਕਾਂ ਮਾਰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਲਿਸ਼ਕਾਂ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਔਨ ਦੀ ਵੇ, ਅਤੇ ਸਟੇ ਟਿਊਨ, ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਲਾਸਟ ਤੱਕ। ਲੋ ਵੀ ਗਾਈਜ਼, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਹਿਲਟਨ ਫੋਲਸ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਆਲਮੋਸਟ ਪੁੱਜ ਗਏ ਹਾਂ, ਗੱਡੀ ਪਾਰਕ ਕਰਤੀ ਆ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਲਟਨ ਫੋਲਸ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਰਿਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਬਹੁਤ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਥੋਂ ਜਦੋਂ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਮੁੜ ਕੇ ਗਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਜ਼ਰਵ ਕਰਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਵਿੰਟਰ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈਨੀ ਆ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਰਿਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਗੱਡੀ ਕਰਤੀ ਆ ਪਾਰਕ, ਦੇਖ ਲਓ ਧਵਾ ਲਿਆਉਂਦੀ ਆ ਨਾਲੇ। ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਡੀ ਆਪਣੀ ਚਮਕ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਆ ਜਾਓ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਚੱਲੀਏ ਟ੍ਰੇਲ ਵੱਲ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਦੀ ਬਿਊਟੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਚੱਕ, ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਔਸਮ ਫੀਲਿੰਗ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਅੱਜ ਚੜ੍ਹਿਆ ਸੂਰਜ ਅਤੇ ਆ ਗਿਆ ਨਜ਼ਾਰਾ, ਅੱਜ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਿਆ ਮੇਰੇ ਰੰਗ ਵਰਗਾ। ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਪਾਰਕਿੰਗ ਆਏ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਦੀ ਵੀ ਸੁਵਿਧਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਦੇਖ ਲਓ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਅਜੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਗਏ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬੰਨੇ, ਬਸ ਉਹ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੇ ਆ। ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸੁਸੂ ਆ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਬਸ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੇ ਆਲਮੋਸਟ। ਲੋ ਵੀ ਗਾਈਜ਼, ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਟ੍ਰੇਲ ਸਟਾਰਟ ਕਰਤੀ ਆ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ, ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਨੋਅ ਬੂਟ ਲੈਣਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਵਾਰੀ ਮੋਂਟਰੀਅਲ ਗਏ ਮੇਰੇ ਜਨਮ ਦਿਨ 'ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਵੱਜ ਗਈ ਆ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਵਾਰੀ ਮੋਂਟਰੀਅਲ ਗਏ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਸਿਰਫ ਪੈਰ ਠਰਦੇ ਸੀ, ਉਤਲਾ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਚਲੋ ਗਰਮੀ ਆ। ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਅਗਲੇ ਘੁੰਮਣ ਗਏ ਤਾਂ ਪੈਕ ਹੋ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਸਨੋਅ ਬੂਟ ਨਹੀਂ ਲਏ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਟੋਟਲੀ ਫਰੀਜ਼ ਅਤੇ ਉੱਤੋਂ ਬਿਊਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਟ੍ਰੇਲ ਸਟਾਰਟ ਕਰਤੀ ਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਣਾ ਵਾ ਉੱਤੇ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਆ ਜਾਓ ਚੱਲੀਏ। ਅਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਸਨੋ ਬੂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਲੈਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪੱਟੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਆ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਜਨਮ ਲਿਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਨੂੰ ਕਦੋਂ ਦਾ ਸਿਵਾ ਸਾੜ ਦੇਣਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਹਾਈਟ 'ਤੇ ਆ, ਉੱਤੇ ਦੇਖੋ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਉੱਪਰ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਦੋਸਤੋ ਸਟਾਰਟ ਕਿੱਥੋਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਸਟਾਰਟ ਆਪਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਉੱਥੋਂ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਪਾਰਕਿੰਗ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਆਹ ਥੱਲੋਂ ਉਹ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਜ ਆ, ਇਹ ਬ੍ਰਿਜ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ, ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਜ ਆ, ਬ੍ਰਿਜ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਬ੍ਰਿਜ ਦੇ ਆਪਾਂ ਉੱਪਰੋਂ ਦੀ ਆਏ ਹਾਂ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭਣ ਦਿਆ, ਆਹ ਜਿਹੜਾ
फिर अपा ऑलमोस्ट इधरों की सारा कवर करके हूँ आप पुज गए इतने तो उपर आके देखो आ देखो ये दोस्तों ये जी है ये लेक आ लेक ये लेक पूरी फ्रीज हो गई है इतने ये लेक आ ये लेक पूरी फ्रीज हो गई जो तुम गर्मी जाओगे तो तुम इतने देखने पानी मिलेगा तो उपर इन्नी ब्यूटी है ना इन्नी ब्यूटी एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ आप चले फोक्स वाल उत्थे फोक्स भी बिल्कुल फ्रीज होए आ फिर आप ऑलमोस्ट सारा कवर करके थानू जरूर दसांगे जिन्ना भी घूमया गया अज क्योंकि तुम पता ट्रेल बहुत व्डे होंगे तो पैर इस टाइम आइसक्रीम बन गए तो जे कि फुट आइसक्रीम खानी तो आ जाओ हाडर संपर्क करो तो थोड़ा बाद मिलती। हैलो गाइज हूँ आप फॉल्स के बहुत ज़्यादा नज़दीक हाँ तो तुम ब्यूटी चेक करो तो आ दोस्तों ये पेड़ देखो कितना बिल्कुल स्ट्रेट आ ना उधर नू जा रहा ना उधर नू जा रहा सीधा रावल ही जा रहा जिदा रॉकेट होंदा ते पूरी हैरी पॉटर जिदा तुसीं देखी होगी हॉग्सवर्ड की फीलिंग आ रही है हॉग्सवर्ड की फीलिंग आ रही है ते जे स्नो नू पूरा इंजॉय करना क्योंकि देखो आने वाले कितनी ब्यूटी आ जे स्नो नू दोस्तों विंटर नू इंजॉय करना तो कृपा करके स्नो बूट जरूर लियो ते मोटी जैकट जैकट तो मेरे को हैगी और मैं पा के नहीं आया उपरला शरीर बिल्कुल ओके रिपोर्ट आ फट गया तो नीचे से फट गया पैरों से। चलो आ जाओ फुल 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 इंजॉयमेंट हो रहा इन्ना घंट लग रहा ना इतने सिर्फ कुत्तियां ने पेशाब किया इतने बंदियां ने पेशाब नहीं किया इतने सिर्फ जमीन दे पीला पीला पेशाब कुत्तियां ने किया बंदियां ने नहीं किया समझ सकते तुसीं ते पूरा इंजॉय हो रहा इन्ना वधिया लगता ना जदों आ स्नो दे विच देखो आज जेड़े दरख्त आ ये काले काले जे लग रहे थे उदा ही तुम मेरी लुक चेक करो थले लाल बिच लाल ते थले चिट्टी स्नो ते मैं किन्ना सोहना लग रहा देख लो हुण अगे जेड़े फॉल्स आ मैं वीडियो विच देखे ही ते ऑलमोस्ट वो फ्रीज होए आ ते मैं भी होप करदा जी सानू फ्रीज ही मिलणगे मेरे तो ज़्यादा बोलिया नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ठंड लग रही है ते हाथ बिल्कुल जम गया तो मैं हाथ पड़ा हूँ बिच ते बाय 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 सदके जाइए रब्बा तेरी कुदरत दे दोस्तों देखो ब्यूटी यार मैं तुहानू एक्सप्लेन नहीं कर सकता तुहानू मैं कहा ही ना कि कुत्ते वाशरूम करते हैं आह देख लो इत्थे सिर्फ कुत्तियां ने पेशाब किया इधर भी किया उधर भी देख लो ते नाम मेरा लगी जांदा वा कि तू किया वा ते हाँ मेरी गल रह गई बिच मैं तुहानू एक्सप्लेन नहीं कर सकता एक एक लफ्ज़ के नाल भी भावें मैं पूरा वीडियो दे विच बोलता रहा तुहानू जे वीडियो देख के मज़ा आ रहा ना तो तुसीं ये सोचो कि मैं इत्थे खड़ा वा तो मैं किन्ना मज़ा आउंदा होगा देखो इधरों भी थोड़ा जिहा अगे अगे आ गए आया थोड़ा अगे आया देख ला प्लीज़ मेरा जिहड़ा कैमरामैन है ना ये मेरे नाल बड़ा लड़दा वा वाह देख देखो दोस्तों ये है नेचर ठंड जरूर हैगी स्नो भी बहुत आ पर जड़ा स्वाद है ना वो जरूर लेना चाहिए जिंदगी का ते तुही देखते रही हो काम भी करो पैसे भी कमाओ सेव भी करो फ्यूचर दे लई पर अपना वीकेंड जरूर इंजॉय करो ये वीडियो व्लॉग मैं अपने शौक नू पाउना वा ना कि मैनू लाइक आन लाइक आन कोई चक्कर नहीं ना आता भी कोई चक्कर नहीं ये वीडियो टिकटॉक दे वीडियो ये सिर्फ मेरा शौक आ होर कुछ नहीं है कि मैनू फेम चाहिए ये चाहिए वो चाहिए लो भी गाइज इतने इन्होंने एक्सप्लेन किया वा फॉल्स के बारे तुम पढ़ सकते इतने क्योंकि तुम्हें पता मेरी अंग्रेजी ज़्यादा वैल एंड गुड आ ते तुसीं खुद ही पढ़ लो देखो किन्ना वधिया ते अगे आपां थोड़ा की देखिया आके चेक करो ये जिहड़ा ये साडे अगे अगे आ रहे ठीक आ इन्हां ने लाई नहीं साडे अगे अगे आ रहे ते देखो मैनूं बड़ा वधिया लगा वो उन्हां दा फादर आ ते उन्हां दे छोटे छोटे बेबी आ ते उन्हां नूं लै के आए आ ते मैनूं ये चीज़ां ना बहुत वधिया लगदियां जदों मैं कदी भी ओल्ड बंदे नूं भी ओल्ड जिहड़े कपल हुंदे आ उन्हां नूं भी मैं जदों कट्ठे देखदा ना कि लास्ट तक वह कट्ठे आ अज भी उन्होंने प्यार उदा ही है जिदा उन्होंने पहला ही तो मैनू बहुत पसंद होता।
देखो उधर फायर फायर दिखा दे वो देखो स्टेयर्स टू फॉल आ देखो इधर स्टेयर्स बनी वा इधर भी आप कुछ है इधर हिल्टन फॉल्स कंजर्वेशन एरिया आजा ऑलमोस्ट पापा पहुंच गए हैं अभी दिखा देगा दोस्तों इन्नी ब्यूटी है ना इन्नी ब्यूटी आई कांट एक्सप्लेन यू गाइस आई कांट एक्सप्लेन यू अगू जमया थले आया पहले उतन दी दिखा देना वो देखो गाइस थले बच्चे वीडियो बना रहे फोकस कर बच्चे देखो देखो ये दोस्तों ये देख लो फोल आ ये सारा इस टाइम फ्रीज होया पिया आ जाओ आज चलिए थलो जाके देखते हैं लागो जाके देखते हैं अपन मैं बहुत इंजॉय कर रहा बस मैनू इको कमी है एक के दो कमियां एक मेरा यार जे है नहीं है जे नू मैं बहुत मिस कर रहा क्योंकि जे पिछले यारी बर्फ दे तो डिग गया ही दोस्तों जे ना निकल सॉरी सुनो जिदा हुण बच्चे है तुहानू पता रेड़के दे थले चल जांदे है ना जे मेरा यार कहंदा मैं भी उदा ही जाना दो वारी डिगा दो वारी ते एक हाडा यार प्रियांशु उन्हें भी हाडे नाल आना ही पर वो तो आया नहीं गया क्योंकि असाइनमेंटा बनाउणियां उन्हें ते वो हाडा यार हैगा पढ़ाकू ते तां करके वो तो आया नहीं गया केयरफुल गाइज केयरफुल केयरफुल है नी ओ यार किन्ना वधिया हाडा किन्ना वधिया लो भी गाइज आप हूँ आ गए फॉल्स के सामने फॉल्स बिल्कुल फ्रीज होया वा ते आप सोच रहे हैं कि आप उत्थे किदा जाना वा ते फिर मैं दिमाग लाया क्योंकि जो समर हुंदी है तुहानू पता इत्थे सारे वोटर हुंदा वा ते तां करके कोई वे है नहीं हुण स्नो जम्मी है ते हुण आप स्नो दे उत्ते इधर देखो तुसीं स्नो ध्यान दे नाल हुंदा वा किते मैं डिग ना जावां हाथ पूरे फ्रीज हो गए मिशन कंप्लीट वो भी इतने पानी होता है इतने बर्फ हो गई है इतने दोस्तों पानी हूँ फिर कनेडा सरकार नु लगा कि इतने पानी नहीं होना चाहिए तो उन्होंने बर्फ जमा दी ले लो देखो गाइस देखो नेचर इस टाइम आप जिथे तुर रहे हैं समर दे विच इतने बिल्कुल पानी हुंदा बिल्कुल पानी ते इतों झरने बहिंदे आ पर हुण इतने फ्रीज होया वा गर्मियों में जनता इतने नहाती भी आ फॉल्स के नाल इंजॉय करती है आप मे भी आवेंगे गर्मियों के पर आप गर्मियों के आना टोबर मोरी तो टोबर मोरी जाके आप करना कि फन शन तो देखो इस टाइम आप जिते खड़े हैं ये पानी फ्रीज होया पानी ये थले पानी बह रहा वो देख लो जिंदगी का इन्ना रस चूस लेना ना मैं इन्ना रस कि जो मौत भी आए तो वह भी गल च बहव पा के कि यही बंदा ही यही बंदा जो लो भी गाइज टूर हो गया अच्छा फिनिश हूँ आप गए घर आप मेरा बंदा कहता कहता कि वो खाना वा तो इधर चैक करो थले समोसे ते नाल लिया पकौड़े क्योंकि मेरे तो हूँ ज़्यादा दिन नहीं बचे एक दो दिन रह गया वा क्योंकि परसों जिम्मा खोल जाने तो मैं हूँ उन्हें खा लीए तो अज का ब्लॉग सिर्फ यही ही तो दोस्तों जो एक्सपीरियंस ही वह नैक्स लैवल ही वीकेंड तो जरूर घूमया करो अपनी फैमिली भी टाइम दिया करो पैसे नाल अज तक कभी कोई नहीं रचिया तो मेक मनी सेव मनी एंड इंजॉय लाइफ तुम पता ही है एक जिंदगी है तो नज़ारे लुट्टो तो ऐश करो तो बाय बाय हूँ आप खाइए तो अपन नाले मूवी इंजॉय करिए हूँ मैं देखना हैरी पोटर कल मैं देखने स्टार्ट की तो मैं नींद आ गई क्योंकि रासन बड़ा खाधा ही
ਤੇ ਰੋਟੀ ਰੋਟੀ ਬਾਅਦ ਚ ਖਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਬਾਏ ਬਾਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫੇਰ ਕਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਏ ਬਾਏ।